بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. معزز حاضرین جمع، دینی بھائیو، بزرگوں، عزیز نوجوانوں، پیارے بچوں، یہ مبارک مہینہ جسے اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو عطا فرمایا ہے، اسے ہم سب کو اللہ تعالیٰ کا فضل سمجھنا چاہیے. یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی مہربانی ہے ہمارے ساتھ، آپ کے ساتھ، کہ اس نے ہمیں صحت اور زندگی کے ساتھ اپنی رحمتوں، برکتوں اور مغفرتوں کا یہ مہینہ اس نے عطا فرمایا ہے. جن کے دل میں اس کی قیمت ہوتی ہے اور جس کا ایمان ہوتا ہے، اس کو اس کی بڑی لالچ ہوتی ہے. جیسے ہم دنیا کے اپنے بہت سارے مسائل میں، فائدے میں، منفعت میں، پرافٹ میں بڑی لالچ رکھتے ہیں، ایسے ہی ایمان والے اس مبارک مہینے کے تعلق سے بڑی لالچ رکھتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا کہ سلف اللہ سے دعا کرتے تھے رمضان آنے سے کافی پہلے سے کہ اے اللہ آنے والا رمضان ہمیں ملا دے. ان کو لالچ لگی رہتی تھی کہ یہ مہینہ جب ملے گا تو ہم اپنی کمیوں کو، کوتاہیوں کی اللہ تعالیٰ سے بخشش کرا لیں گے. تو یہ اسی لیے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ اللہ کا فضل ہے ہمارے اور آپ کے اوپر کہ ہم سب کو اس نے صحت بھی بخشی ہے، زندگی ہے، اور ہم اتنی صلاحیت رکھتے ہیں کہ ہم اللہ کے گھر میں یہاں اس مبارک مہینے کے جمعہ میں جمع ہیں. تو یہ سب اللہ کے فضل کا حصہ ہے. یہ فضل اسی کو حاصل ہوگا جس کو اللہ تعالیٰ کی اس نعمتوں اور برکتوں اور عظمتوں اور مغفرتوں کے مہینے کے تعلق سے ایمان ہوگا اللہ پر. اللہ کے اوپر ایمان کا مطلب یہ ہے کہ جو مومن یہ ایمان رکھتا ہو کہ یہ مبارک مہینہ ہمارے لیے بخشش اور رحمت بن کر کے آیا ہے، بخشش لے کر کے آیا ہے، تو اس کو بڑی لالچ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کی اس دیے ہوئے موقع سے ہم اللہ تعالیٰ کی طے کی ہوئی بخشش کو ہم حاصل کر لیں. اس لیے اس کو لالچ ہوگی، اس کو لالچ ہوگی کہ اس مہینے کو ملنے سے، یہ مبارک مہینہ رمضان کا مہینہ ہے، رمضان کے روزے داروں کے لیے اللہ نے جنت کے 8 دروازوں میں ایک اسپیشل دروازہ رکھا ہے، یہ خاص دروازہ، اسپیشل گیٹ رکھا ہے. اس کا نام ہے باب الریان، ریان گیٹ اس کا نام ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اس دروازے سے، اس جنت کے دروازے سے صرف روزے داروں کو جنت میں داخلہ ملے گا. تو جس کا ایمان ہے،
अल्लाह की मगफरत पर कि इस महीने में वो मगफरत अता फरमा देता है। जिसका ईमान है इस मुबारक महीने के रोजे पर, ये रोजा जो है ये ढाल है, ये ढाल जैसे ढाल से हम बचाव का काम करते हैं, डिफेंस का काम करते हैं, हमलों को रोकते हैं, ऐसे ये रोजा जो है हमारे लिए ढाल का काम करता है। तो ये ढाल है, ये जन्नत में अल्लाह ताला की जन्नत में अल्लाह ताला के स्पेशल गेट से दाखिले का जरिया है। और ये मुबारक महीने का ये रमजान रोजा जो है, रोजा ये अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि रोजा एक ऐसी इबादत है ला मिथलला, आप फरमाते हैं इसकी कोई मिसाल नहीं है, इसका फायदा, इसका नफा, इसकी बरकत और अल्लाह ताला की रजा और अल्लाह के हाथ से इस अमल पर इनाम, इसकी कोई मिसाल नहीं है। तो जिसे मोहब्बत है, जिसका ईमान है, वो इस मुबारक महीनों को पाकर के खुश है। हम में कौन होगा ऐसा, आप बताइए, हम में कौन ऐसा हो सकता है या किसे ये बदनसीबी मतलब मिली हुई है कि ये मुबारक महीना आया है तो उसके लिए मुश्किलात आई हैं, उसके लिए पाबंदियां आई हैं, उसके लिए खाने पीने की के लिए शेड्यूल आया है अल्लाह ताला की तरफ से। कौन है जो इसको देख करके परेशान होगा? वही परेशान होगा जिसके ताल्लुक से ये बात कही गई कि जिसका ईमान इस रमजान के रोजे पर, अल्लाह ताला के ऊपर, इसके रहमत पर, इस महीने की मगफरत पर, जिसका ईमान नहीं होगा या कमजोर होगा, इतना कमजोर होगा कि उसको संभाल न पाता हो। इसलिए कि बख्शिश उसे मिलेगी इस मुबारक महीने की, अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन साम रमदाना, मन साम रमदान ईमान व एहतिसाबन गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़न्बिही, जिसने रोजा रखा इस महीने का, रमदान के महीने का, जिसने रोजा रखा ईमान के साथ, रिवायत देख करके नहीं, लोगों को देख करके नहीं, गांव घर इलाके नेटवर्क और अपनों का चलन देख करके नहीं, इस बुनियाद पर रोजा रखा कि उसका ईमान है अल्लाह पर, उसका ईमान है रोजे के इनाम पर, उसका ईमान है अल्लाह ताला रोजे की बुनियाद पर, अल्लाह ताला इस रोजे को, रोजा हमारे लिए मैदान कयामत में अल्लाह ताला से सिफारिश करेगा। जिसका ईमान है कि रोजा ये बहुत बड़ा इनाम का जरिया है, जिसका ईमान है कि अल्लाह ताला रोजे का बदला अपने हाथ से देगा, जिसका ईमान है कि अल्लाह ताला रोजेदारों को स्पेशल गेट से, खुसूसी दरवाजे से अल्लाह ताला जन्नत में दाखिल करेगा। जन्नत के 8 दरवाजे हैं, उनमें एक दरवाजा बाबुर रैयान है, रैयान दरवाजा है, वो रैयान दरवाजा सिर्फ रोजेदारों के लिए है। तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं जिसने रोजा रखा ईमान रखते हुए, तो ये ईमान जिसका है उसको इस रोजे से कितनी मोहब्बत होगी। वैसे भी कोई अमल, कोई इबादत मोहब्बत के बगैर काबिल नहीं हो सकती। जो आदमी नेकी मोहब्बत से करता है उसकी बात ही कुछ अलग है, शौक से करता है, लगन से करता है, दिल के हौसले से करता है, उसकी बात ही अलग है। आज देखिए आपके यहां सैकड़ों सफरा हैं, आ रहे हैं। मैं समझता हूं कि अपने महाराष्ट्र में सबसे पहले मुल्क से इतनी बड़ी तादाद में सफरा आप ही के यहां आते हैं, और ये सफरा आते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपकी मोहब्बत है, आपका शौक है, आपका लगाव है इनसे, मोहब्बत और खुशी के साथ जो कुछ अल्लाह की दी हुई तौफीक है और माल है उसमें से आप खर्च करते हैं। तो बात यह है कि जो भी नेकी है उसके पीछे खुशी और मोहब्बत होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि जबर हो, दिल पर दबाव हो, किसी का दबाव हो, लालच हो नेकी करने के बाद, नेकी के साथ कि अल्लाह ताला इस नेकी का फल देगा, इस नेकी का बदला देगा। इसीलिए नेकी करने के बाद आदमी जिसके साथ नेकी करेगा उसके ऊपर एहसान नहीं जताएगा, जिसके साथ नेकी करना होगा उसको दुख नहीं देगा। क्यों? उसको तो नेकी के पीछे हौसला है, नेकी के पीछे लालच है, नेकी के पीछे अल्लाह ताला के यहाँ अज्र पाने की नीयत है। तो जब अज्र पाने की नीयत होती है तो जाहिर सी बात है कि उसके पहले उसकी बुनियाद होती है,
उसकी बुनियाद क्या होती है? उसका ईमान होता है कि ऐसा करने पर अल्लाह अज्र देगा। जैसे अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जिसने रोजा रखा उसका ईमान है, ईमान के साथ रोजा रखा। तो रोजा ईमान के साथ मतलूब है, ईमान के बगैर ऐसे भी रोजे की कोई कीमत नहीं, किसी इबादत की कोई कीमत नहीं। शिर्क नहीं है, ईमान है, यकीन है अल्लाह ताला के यहां बदला मिलने का। और उसके बाद एहतसाब का लफ्ज आपने इस्तेमाल किया, ईमान व एहतसाबा, सवाब की लालच है उसको, सवाब पाने की उम्मीद है अल्लाह ताला से। तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं गफिर लहु मा तकद्दम मिन ज़न्बी, तो उसके पिछले गुनाहों को अल्लाह ताला बख्श देता है। आप बताओ पिछले गुनाहों की बख्शिश हो जाती है उसके लिए क्या जरूरी है? उसके लिए अल्लाह ताला के ऊपर ईमान और लालच कि अल्लाह ताला हमारे पिछले गुनाहों को बख्श देगा। जिस आदमी के यहां, हमारे और आपके यहां, हम में और आप में जिसके यहां भी ये लालच होगी और ये ईमान होगा, उसके लिए ये बहुत बड़ा फजल है अल्लाह का, उसके लिए बहुत बड़ी रहमत है अल्लाह ताला की कि उसको ये मुबारक महीना मिला है। तो बात शुरू यहां से हुई थी कि हमारे सलफ जो है आने वाले रमजान के लिए अल्लाह ताला से दुआएं करते थे कि अल्लाह हमें रमजान मिला दे। क्यों मिला दे? उनका ईमान था पक्का, हम बहुत कमजोर हैं, अल्लाह ताला हमारी कमजोरियों को दूर करे, कि उनका ईमान था कि अल्लाह ताला जब ये रमजान हमें मिला देगा तो हमारा ईमान है और हम अल्लाह से अजर की नीयत से इस महीने में इबादत करेंगे ऐसे ही जैसे अल्लाह के नबी ने इबादत का तरीका बताया, तो अल्लाह ताला उसके बदले में हमारे पिछले गुनाहों को माफ कर देगा। जिसका ईमान है, हदीस में आता है अल्लाह के नबी एक दिन मिंबर पर चढ़े, एक सीढ़ी, दूसरी सीढ़ी, तीसरी सीढ़ी, यानी एक एक पर चढ़ते गए और आप आमीन कहते रहे। उसमें आपने फरमाया कि वो शख्स बड़ा बदनसीब है, वो बड़ा महरूम है, वो अल्लाह की रहमतों से दूर हो जाए। कौन शख्स? जिसको ये महीना मिले और वो अपनी बख्शिश अल्लाह ताला से न हासिल कर दे। तो जिसको बख्शिश का ईमान है कि ये महीने की इबादतें उसके लिए बख्शिश का जरिया है, उसको फिक्र होती है कि वो इबादत सुन्नत के मुताबिक करे, और उसको लालच होती है अल्लाह ताला के हाजिर पाने की, और वो उस यकीन की बुनियाद पर कि ईमान उसका है तब तो ऐसा करता है। दो तरह के लोग होते हैं, एक तो ये कि लोग किसी सर्कल में, किसी नेटवर्क में, किसी ग्रुप में रहते हैं तो उनसे अलग नहीं रह सकते, वो भूखे हैं तो भी भूखा रहेगा, वो प्यासे हैं तो भी प्यासा रहेगा, वो सब पाबंदे सौमो सलात हैं तो वो भी रहेगा। और एक वो होता है कि जिसका ईमान होता है कि अल्लाह ताला की इस इबादत का बदला बहुत बड़ा है, इस इबादत का इनाम बहुत बड़ा है। तो जिसको इनाम की लालच है और अल्लाह ताला के ऊपर ईमान है, यकीन है, उसके हौसले में कमी नहीं होती। आप सैकड़ों लोगों को इफ्तार कराते हो, उसके पीछे का वो ईमान मतलूब है, वो ईमान होना चाहिए और हो है। हम ये कहते हैं कि उसमें और बढ़ोतरी और बरकत होनी चाहिए, हौसला हौसला। एक रोजा बंदा रखता है और कई रोजेदारों को रोजे का इफ्तार करा करके कई रोजेदारों का रोजे का सवाब हासिल कर लेता है, उन रोजेदारों के सवाब में कोई कमी नहीं अल्लाह के यहां होती। जिनको इफ्तार आप करा देते हैं, इफ्तार आप कराते हैं, आप इतने रोजेदारों का सवाब हासिल कर लेते हैं। आप बताइए, अगर उस सवाब का ईमान हो और उस पर यकीन हो कि अल्लाह के यहां मैं तो अकेला एक दिन का रोजा रखता हूं, मुझे अल्लाह ने हैसियत दी है, मैं 2, 4, 10 लोगों का इफ्तार कराता हूं, मेरे लिए अल्लाह ताला के यहां इतना बड़ा इनाम मिल जाएगा, तो उसका शौक बढ़ जाएगा, उसकी मोहब्बत बढ़ जाएगी और उसकी लालच बढ़ जाएगी। लालच इसलिए बढ़ जाएगी कि उसका यकीन है अल्लाह ताला की बात पर, उसके वादों पर। बहुत बड़ा मसला अगर हम समझें और गौर करें, बहुत बड़ा मसला जहां तक मैं समझता हूं, यकीन और ईमान की कमी का ही मसला है।
ईमान और यकीन की कमी का ही मसला है, वरना आप बताइए अल्लाह ताला की रहमत कितनी आम है। हमें जिन भाइयों को अल्लाह ने अमीर बना दिया, वो तो ये सोचें कि अल्लाह ने उन्हीं जैसे बहुत से उनके भाइयों को, छोटे बड़ों को गरीब बनाया है, उनके लिए कितनी बड़ी खुशी का वक्त है कि अल्लाह ताला ने वो महीना अता फरमाया कि गरीब रसूल हमारे रसूल कितने गरीब थे कि घर में कुछ नहीं रहता था, लेकिन इसके बावजूद रमजान में उनकी हालत क्या होती थी? रमजान में उनकी हालत ये होती थी कि आपके बारे में सहाबा बयान करते हैं, आपसे बड़ा कोई सखी नहीं था, आपसे बड़ा कोई देने वाला नहीं था, आपसे बड़ा किसी का खुला हुआ हाथ नहीं था। और रमजान जब आता और जिब्रील मुलाकात करते तो आपकी सखावत तो ऐसे ही होती जैसे बारिश की हवा, बारिश लाने वाली हवा आती है तो ठंडक से और बारिश से सैराब कर देती है इंसानों को, आबादियों को, खेतियों को, जंगलात को, बर्रो बहर को, हर चीज को आबाद कर देती है। अल्लाह के नबी की सखावत का ये हाल था। इससे साबित होता है कि मालदारी का ताल्लुक सखावत से नहीं है, सखावत का ताल्लुक आदमी के दिल से है और ईमान से है। जो जितनी हैसियत का है उतना ही वो अल्लाह का शुक्रगुजार है और शुक्रगुजार होना चाहिए। लेकिन अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए, सखावत के लिए मालदारी जरूरी नहीं है। जिस मालदारी का तसव्वुर हम और आप रखते हैं कि आदमी के पास ढेर सारी दौलत हो, लाखा लाख करोड़ों पैसे हो, उसका अपना स्टेटस हो, नहीं, अल्लाह की राह में खर्च करने के लिए आदमी की अपनी हैसियत का मसला है। और मैंने ये बात बारहा कही है कि ईमान इस बात पर होना चाहिए कि जिन अल्लाह के बंदों को, हमारे भाइयों को अल्लाह ने ज्यादा दिया उन पर ज्यादा शुक्राना है, लेकिन हमें अगर कम दिया तो हमारे गरीब भाइयों का दिल खुला रहना चाहिए, शौक और मोहब्बत का हाथ उनका भी बढ़े रहना चाहिए। कोई लाख दे सकता है तो लाख दे, अल्लाह ताला के यहाँ अज्र और अल्लाह की नेमतें हासिल करे, लेकिन अगर एक रुपया कोई दे सकता है तो अल्लाह ताला की रहमतों के दरवाजे उसके लिए भी खुले। हदीस में आता है अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अल्लाह ताला की रहमत चाहते हो, अल्लाह के गजब से बचना चाहते हो, उसकी आग से बचना चाहते हो, खजूर तोड़ करके दो, खजूर नहीं पूरी, खजूर तोड़ करके दो, अल्लाह ताला तुम्हें बचा लेगा। आप सोचो, ये इसलिए ये बात कही जा रही है कि कभी ये ना तसव्वुर में रखो मेरे भाइयों, बुजुर्गों, अजीजों कि ये महीना मालदारों के खर्च करने का महीना है, या कोई भी महीना हो, कोई भी दिन हो, किसी भी दिन के शबो रात रोज और औकात हो, ऐसा नहीं है कि ये नेकी के करने के लिए आदमी की अपनी जो हैसियत है वो ये समझे कि नहीं बड़ी हैसियत वालों का काम है। बड़ी हैसियत वालों का तो काम ही है, उनके जिम्मे काम बड़े बड़े हैं, उनकी जिम्मेदारियां बहुत बड़ी बड़ी हैं, उनको अल्लाह ताला ने दिया है तो उनको जवाबदेह भी बनाया है। लेकिन जिनको अल्लाह ने थोड़ा दिया है या कम दिया है तो क्या अल्लाह ताला ने उनको कमाने के लिए, अपनी रहमत और मगफरत उन्हें निछावर करने के लिए, क्या अल्लाह ताला ने उनके उनसे कुछ रोक रखा है, उनके लिए चांस नहीं है? आखिर वही अल्लाह है, वही अल्लाह है जो गरीबों का भी अल्लाह है, रब है, अमीरों का भी रब है। तो क्यों अमीरों को अल्लाह ताला ने मौका दिया, गरीबों को नहीं दिया? सबको अल्लाह ताला ने इम्तिहान में बिठा के रखा है, सबको। तो बात देखिए कहां से चली, कहां पहुंच गई। बात यह चल रही थी कि नेकियों और इबादतों में शौक, मोहब्बत, लगाव, खुशदिली, तीबे खातिर जिसको कहते हैं, हम दिल की खुशी के साथ, मोहब्बत के साथ और अल्लाह ताला के फैलाए अल्लाह ताला के फैलाए, अल्लाह की तरफ से फैले हुए रहमतों, मगफरत और उसकी रजा के मौकों की लालच रखते हुए आदमी को नेकियों में लगे रहना चाहिए। नेकियां कबूल होती हैं, इबादतें कबूल होती हैं, किन बुनियादों पर? ईमान की बुनियादों पर। और ईमान की बुनियाद पर ही आदमी नेकियों के लिए आगे बढ़ पाता है। आप किसी शख्स को चुपके से कुछ देना चाहें
और आप देने के लिए निकलें, तो ये तो उसी वक्त हो सकता है कि जब आदमी ये सोचता हो कि खामोशी से सदका दे देना किसी को, ये अल्लाह को बहुत पसंद है, ये अल्लाह को बहुत पसंद है। आप देखिए पसंद अल्लाह की, आदमी खुलेआम भी सदका दे सकता है, लाउड स्पीकर पर ऐलान करके भी सदका दे सकता है, नाजायज नहीं है। जरूरत अगर है तो उसकी नीयत गलत ना हो, उसकी नीयत शोहरत की ना हो, ये सारी चीजें सही है। लेकिन ये कि एक आदमी खामोशी से सदका देने के अजर का जेन रखता हो कि उसका अजर तो कुछ और ही है, तो ये कब होता है? जब उसे इसका पता होता है कि इसका बदला तो बहुत बड़ा है। एक आदमी अपने रिश्तेदार से बहुत इख्तलाफ रखता है, अक्सर तो हमारे झगड़े इख्तलाफ आपस के रिश्तेदारों से ही है। अपने रिश्तेदार की गरीबी का सबसे ज्यादा इल्म रिश्तेदार को ही होता है, अपने को ही होता है। लाख इख्तलाफ के बाद भी अपने रिश्तेदार को देता है मालदार रिश्तेदार, क्यों देता है? लाख इख्तलाफ है, क्यों देता है? क्यों देना चाहिए उसको? क्योंकि उसको देने में डबल अजर है, उसको देने में डबल अजर है। अब आप बताइए महरूम हो जाएगा कि नहीं वो शख्स, डबल अजर से महरूम हो जाएगा कि नहीं वो शख्स, जो शख्स अपने रिश्तेदार को इख्तलाफ की वजह से, कोई भी इख्तलाफ हो, कोई भी वजह हो, अपने पड़ोसी से इख्तलाफ की वजह से, कभी पड़ोसी का मजहब अलग होता है, उसका अलग धर्म होता है, लेकिन पड़ोसी है, पड़ोसी का हक है, जैसे रिश्तेदार का हक है रिश्तेदार पर, ऐसे पड़ोसी का हक है पड़ोसी के ऊपर। पड़ोसी को देने के लिए आप ये नहीं कह सकते कि वो तो हिंदू है, वो तो यहूदी है, वो तो किसी और धर्म का मानने वाला है, वो अपना पड़ोसी है, उसका हक पड़ोस के बुनियाद पर लागू है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी के यहां एक बकरी जबा की गई, तो उन्हें कहा गया, उन्होंने कहा कि पहले पड़ोसी को पहुंचा दो, तो उन्हें कहा गया कि पड़ोसी तो यहूदी है, तो आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पड़ोसी वाली हदीस सुना दी। पड़ोसी कौन होता है? जिसका दरवाजा अपने दरवाजे से सबसे ज्यादा करीब है, वही हमारा सबसे करीबी पड़ोसी है। उसका मजहब कोई भी हो, उसका बर्ताव कैसा भी हो, वो बुरा हमारे साथ बर्ताव करता है, ट्रीटमेंट उसका गलत है, गलत है। लेकिन एक लालची आदमी एक नेकी के मुतलाशी के लिए और एक उस फिक्रमंद के लिए कि अल्लाह के यहां अजर हमें कुर्बानियों पर मिलता है, नफ्स को कुचल दिया, अपने जज्बात को कुचल दिया, अपने इख्तलाफात की बुनियाद पर दिमाग में जो बौखलाहट है, हाँ उसको उसने दबा दिया सिर्फ इसलिए कि वो हकदार है तो दे दो। और किसी भी हकदार को, किसी भी देने दे, जिसको देता है आदमी जब हौसले से देता है और अल्लाह के यहां अजर पाने के लिए देता है, तो उसको इसकी परवाह नहीं होती, उसको इसकी परवाह नहीं होती कि उसका दिल क्या कहता है, लोग क्या कहते हैं। आपने सुना होगा कि एक रात एक मालदार आदमी लेकर के सदका निकल गया, और निकल गया सदका देने, उसने सोचा रात में मैं किसी जरूरतमंद को दे दूं, तो मिला एक जरूरतमंद दे दिया। लंबा वाकया है, सुनना सुनते रहते हैं हम, आप बयान होता रहता है। तो रात में निकला तो एक मालदार आदमी को देखा, उसको दे दिया। सुबह बात फैल गई कि अरे वो सदका मालदार को दे दिया। किस्सा मुख्तसर ये कि देखिए उसकी सोच, उसने कहा मैं ये सोच रहा हूं कि हो सकता है उसके दिल में ये एहसास पैदा हो कि एक मालदार देता है और मैं दूसरा एक मालदार हूं जो देता हूं। वहां भी देखिए एक आदमी जिसको आजर की फिक्र होती है, वो कैसे उसको किसी भी मसले को पॉजिटिव बना देता है, मुस्बत बना देता है, मुस्बत बना देता है आदमी। तो हमारा जज्बा जब अच्छा होता है, हम नेकियों के जज्बे, हमने हमारी नेकियों के पीछे जब जज्बा है कुछ, तो अगर कहीं नेकियों में गलतियां भी होती हैं
तय करने में, तशखीस करने में, समझने में, तहकीक करने में, हमने दिया जब तो समझ के दिया, तो अल्लाह ताला तो हमारी नीयतों को जानता है, हमारे जज्बों को तो जानता है। इसीलिए कहा गया कि जब दो अल्लाह की राह में, जब खर्च करो ऐ ईमान वालों तुम अल्लाह की राह में, तो अपने खर्च को बर्बाद मत करना एहसान जितला करके और तकलीफ दे करके। एहसान मत जितलाना, दिया है तो अल्लाह के यहां अजर पाने के लिए, तो एहसान कैसे जितला सकता है आदमी? एहसान तो वही जितला सकता है जो एहसान मंद होने के लिए खर्च करता है किसी पर, कि आदमी हमारा एहसान मंद बना रहा है, हमारा फर्माबरदार बना रहा है, हमारे हुक्म की पैरवी करे। इसलिए तो इसीलिए देखा जाता है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो देने वालों की ऐसा लगता है चापलूसी ही करते रहते हैं, ना उनके लिए सही है ना देने वालों के लिए सही है, क्योंकि देना तो अल्लाह की रजा के लिए है, अल्लाह के दिए हुए माल से है, जिस माल पर हक बना दिया है अल्लाह ताला ने मालदारों के ऊपर उनके माल में दूसरों का, तो देना तो अल्लाह ताला की रजा के लिए है, फिर एहसान जितलाना किस माने में? एहसान जितला नहीं सकता, एहसान जितला नहीं सकता, देता है तो अल्लाह की रजा के लिए। कितना मशहूर वाकया है, हम सब की नसीहत के लिए बार बार उसे पढ़ना चाहिए, बार बार उसे बयान करना चाहिए, कि हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु की बेटी सिद्दीके कायनात सारी उम्मत की मां उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा पर जिस बदबख्त मुनाफिक ने तोहमत लगाई थी और फैलाया था पूरे ग्रुप में, पूरे सर्कल में, तो उस अफवाह का नतीजा ये हुआ कि हजरत अबू बकर के खालादाद भाई से भी गलती हो गई। वो गरीब थे, मिश्ताह रजी अल्लाह ताला अन्हो गरीब थे, सच्चे सहाबा में से हैं, खता हो गई। तो इन्होंने कहा कि अपने गरीब खालादाद भाई को अब मैं नहीं दूंगा, मेरी बेटी पर, रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी पर, आयशा पर मुनाफिकों ने जो बात कही इसने भी कही। तो अल्लाह ताला ने उन्हें खबरदार किया, खबरदार किया कि उनकी गलती की वजह से उनकी गरीबी पर जो तुम खर्च करते हो नहीं रोक सकते, मत रोको, क्यों? तुम्हारा खर्च तुम्हारे लिए मगफरत लाता है। क्या तुम्हें पसंद नहीं है अल्लाह की मगफरत, कि अपने दिल में जो गुस्सा है, और किसी को भी गुस्सा होगा, नाराजगी है, उसका जो रिएक्शन है कि अब मैं खर्च नहीं करूंगा, अला तुहिब्बुना यगफिर अल्लाह लकुम, क्या तुम्हें पसंद नहीं है कि अल्लाह तुम्हें बख्श दे? अल्लाह के नबी ने बुला करके आयत पढ़ करके सुनाई तो कहते हैं हजरत अबू बकर, बताइए किसका दिल इतना बड़ा हो सकता है? उसी का दिल इतना बड़ा हो सकता है कि दुश्मनी हो जिससे, अगर वो हकदार है तो हक ना रोके, उसी का दिल बड़ा हो सकता है जो उस पर अल्लाह ताला के फजल और इनाम पर ईमान रखता हो, वरना नहीं कर पाएगा आदमी। हजरत अबू बकर को जब सुनाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि वही आई है, अबू बकर तुमने रोका तो वही आई है अल्लाह की तरफ से, तो कहते हैं मुझे तो अल्लाह की बख्शिश ही चाहिए या रसूलल्लाह, भले इन्होंने वो कहा जो मुनाफिकों ने कहा था, मैं ऐसे ही देते रहूंगा जैसे पहले देता रहता था। बात गुफ्तगू का खुलासा यह है मेरे भाइयों, मेरे अजीजों, की नेकियों के पीछे हौसला होना चाहिए, नेकियों के पीछे लालच होनी चाहिए, नेकियों के पीछे ईमान होना चाहिए। नेकियां हमारे जज्बात नहीं, अल्लाह ताला की यहां आज़र पाने की मतलब नीयत और जज्बे और उसकी रहमत की तलाश के लिए की जाती हैं। इसलिए जब इस जज्बे के तहत अमल होता है तो आदमी ख्याल करता है कि ईमान के बगैर नेकी कबूल नहीं, तो शिर्क कहीं ना आ जाए, शिर्क ना आ जाए कहीं, सुन्नत के सिवा बिदात की इबादत कबूल नहीं तो बिदात कहीं ना आ जाए। आज बड़ी बहस छिड़ी हुई है, हरमैन में 11 रकात तरावी हो रही है, और बहस छिड़ी हुई है कि सदियों से तो, सैकड़ों साल से तो 20 रकात पढ़ी जाती थी, 11 रकात कहां से आ गई?
जो लोग सबसे ज्यादा बहस छेड़े हुए हैं सोशल मीडिया पर, उनके यहाँ के तमाम बड़े उलमा का इत्तेफाक है कि 20 रकात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पढ़ने की रवायत ज़ईफ है। मैं रिकॉर्ड पर बात कर रहा हूं, अल्लाह के फजल से सभी कहते हैं ज़ईफ है, और सही हदीस से अल्लाह के नबी से 20 रकात पढ़ना साबित नहीं है। तो जो 20 रकात समझ करके पढ़े वो बिदात करता है, वो नफली पढ़ता हो, नफली नाम पर पढ़ता हो, वो बहस एक अलग है, लेकिन नबी की सुन्नत समझ करके पढ़ता हो तो नबी की सुन्नत से तो साबित नहीं है। तो किसी भी इबादत के लिए ईमान जरूरी है, और दूसरी शर्त यह है कि नबी की सुन्नत के मुताबिक हो। कोई ये नहीं कहता कि अल्लाह के नबी से 11 रकात पढ़ना साबित नहीं है। मैं कहता हूं जिस मसले पर कोई उंगली नहीं उठा सकता उस मसले पर अमल आदमी क्यों नहीं करता। जिस मसले पर हम और आप इख्तलाफ रखने वाले सभी उंगली उठाते हैं, उस मसले के पीछे झूठ में, मसलक की हिमायत में झंडा उठाए रखने की क्या जरूरत है। अगर 1400 साल से बिदात कोई चली आ रही हो तो क्या 1400 साल से चली आने वाली बिदात को सुन्नत कह दिया जाएगा? यह पैमाना है, ये पैमाना है दुनिया का कि अगर 1000 साल से कोई शिर्क होता आया हो तो आज उसको शिर्क के बजाय तौहीद कह दिया जाएगा। सुन्नत के खिलाफ जो अमल है वो दुनिया में नहीं, हरम में भी हो, मस्जिद नबवी में भी हो, अगर सुन्नत के खिलाफ है तो सुन्नत के खिलाफ है, अगर सुन्नत के मुताबिक है तो वहां नहीं, दुनिया में कहीं होता हो वो सुन्नत के, क्योंकि ये पैमाना नहीं दिया शरीयत ने, पैमाना नहीं दिया। बहर कह बात आगे चली जाएगी, बात खत्म करनी है। अल्लाह ताला से तौफीक मांगना चाहिए हम सबको कि अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम इस मुबारक महीने को उसी तरह गुजारें जिस तरह हमारे नबी गुजारते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस तरह तालीम दिया है आपने, आपका एहतमाम रोजे के साथ, आपका एहतमाम इस मुबारक महीने में खर्च करने के ताल्लुक से, आपका एहतमाम कुरान के साथ हमारा एहतमाम कुरान के साथ यह है कि एक हाफिज हमें तरावी पढ़ाता है, हम जितना अच्छा पढ़ता है उतना लट्टू रहते हैं, यही ज्यादा से ज्यादा है उम्मत का मसला, यही ज्यादा से ज्यादा है मस्जिदवार जमातों का और मुसल्लियों का मसला। नहीं, अच्छी बात है कि हमारा हाफिज बहुत अच्छा पढ़ने वाला हो, लेकिन कुरान का रमजान से जो ताल्लुक है वो ये है कि कुरान को ज्यादा से ज्यादा समझाया जाए, क्योंकि कुरान इसलिए नहीं उतरा है कि उसको अच्छा से अच्छा पढ़ा जाए, अच्छे से अच्छे उसके हुफाज हो, ये जरूरत है इसकी कि अच्छा पढ़े अच्छे हुफाज हो। मकसद यह है कि कुरान हिदायत की किताब है, रहनुमाई की किताब है, गाइडेंस की किताब है, हम समझें कि अल्लाह ताला हमें इसमें क्या हिदायत दे रहा है, क्या रहनुमाई कर रहा है। तो रमजान का रिश्ता कुरान से, कुरान का रिश्ता रमजान से बहुत गहरा है। हर रात जिब्रील आते थे अल्लाह के नबी के पास और दौर होता था, आप पढ़ते थे, कभी जिब्रील पढ़ते थे, हमारा भी ताल्लुक, और सलफ का यही तरीका था, कुरान पढ़ते थे तो समझते थे। मैं आप सबसे गुजारिश करता हूं कि कम से कम ये तो सोचो कि कुरान आप पढ़ते हो तो समझते कितना हो, या समझते नहीं हो तो समझने की कोशिश कितना करते हो। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे और हम सब फिक्र करें। रब्बुल आलमीन ने मुबारक महीना हमारे लिए खैर बरकत का बनाए, हमारी टूटी फूटी इबादतों को अल्लाह ताला कबूल करें, और हम सबको शौक से मोहब्बत से नेकियां करने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। वाखरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।